हेलो एवरीवन, वेलकम टू लाइफ डाटा रिकवरी। देखिए, लाइफ डाटा रिकवरी आईएसओ सर्टिफाइड कंपनी है। ये इंटरनेशनल कंपनी है। हैदराबाद में भी इसका ब्रांच है, इंडिया हैदराबाद में। तो देखिए, कस्टमर बेंगलोर से ड्राइव सेंड करे कोरियर से। हम लोग ये लाइफ डाटा रिकवरी में ड्राइव रिसीव करने के बाद ड्राइव में क्लिकिंग होना होता है। कस्टमर जब हम लोग कस्टमर से इंक्वायरी करें, कस्टमर कहीं दूसरे कंप्यूटर शॉप्स में दिए थे, वहाँ पर ड्राइव डिटेक्शन नहीं करा। तो देखिए, कंप्यूटर शॉप वो लोग क्या करते हैं, मीन्स ड्राइव में डिटेक्शन आता समझकर ड्राइव को कंटिन्यूसली 3-4 डेज कनेक्ट करके छोड़ देते कि ड्राइव में डिटेक्शन आता समझते, पर ड्राइव में डिटेक्शन नहीं आता, ड्राइव और डैमेज हो जाती है। देखिए, प्लेटर पे ऐसा स्क्रैच पड़ के रिकवरी पॉसिबल नहीं रहता। देखिए, कभी भी आपको ऐसा क्लिकिंग साउंड आया तो आप डायरेक्ट डेटा रिकवरी सेंटर विजिट करिए। कंप्यूटर शॉप में वो लोग को पता नहीं रहता, वो लोग नॉलेज नहीं रहता वो लोग को ड्राइव का रिकवरी कैसा करना रहता, वो लोग पावर दे के छोड़ देते हैं तो ड्राइव डैमेज हो जाता है। अगर आपको कभी भी ऐसा प्रॉब्लम है कि ड्राइव में डिटेक्शन नहीं है, लाइफ डाटा रिकवरी विजिट करिए। थैंक यू सो मच।